क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा और गहरा समुद्र कौन सा है? ये है पैसिफिक ओशियन, जिसका क्षेत्रफल करीब 16 करोड़ वर्ग किलोमीटर है। ये इतना विशाल है कि इसमें पूरा एशिया और अफ्रीका आराम से समा सकते हैं। लेकिन इसकी पहचान सिर्फ इसके आकार से नहीं है, बल्कि इसकी खतरनाकी से भी है। पैसिफिक ओशियन को सबसे खतरनाक समुद्रों में गिना जाता है, क्योंकि यहीं पर सबसे ज्यादा सुनामी आती है। यहीं स्थित है दुनिया की सबसे गहरी जगह मारियाना ट्रेंच और रहस्यों से भरा बरमूडा ट्रायंगल। इन इलाकों में कई जहाज और विमान रहस्यमयी तरीके से गायब हो चुके हैं, जिनका आज तक कोई सुराग नहीं मिला। इन्हीं वजहों से आज भी कई जहाज इस समुद्र में जाने से कतराते हैं।